झूम घाघरे वाली मेरी लहराती लहराती पूंछ। अरे वो मोटे मोटे नया नया लहराती पूंछ नहीं है पागल। मैं यही कहूंगी, तुझे प्रॉब्लम है तो मत सुन। मम्मी तो ऐसे ही करती है नानू, मैं हूँ अच्छी बच्ची। हाँ मिम्मी, तू ही है सबसे सुंदर और प्यारी बच्ची। मिम्मी को सबक सिखाना पड़ेगा, ज्यादा ही चमची बन रही है। ट्रिमर से बाल ही काट देती हूँ। नानू बचाओ। ये क्या कर दिया तूने? हाँ भी, सबसे प्यारी और सुंदर बच्ची। नहीं पापा, अब ये भी गाएगी। झूम घाघरे वाली मेरी बच्ची है सिर्फ पूंछ।